I'm going to take class, mark you from these three chapters only. Okay, so I'm not going to take the mark MCQs. I'm not going to give from a business organization, but only environment part I am going to take. Okay, let's start with the Environment Protection Act 1986. Yes, Pratyay. So in the last class we discussed about Consumer Protection Act 1986 as well as 2019. We completed both topic. In today's class, we are going to understand that what is environment, what is Environment Protection Act 1986. So we all know that environment kya hai? Ek environment is basically where we are living, which is surrounded us, the atmosphere which it consists. So environment mein it is air, water, sunlight, each and every natural things, theek hai, through which we are surviving in short, that is environment. Theek hai? So environment includes, if we talk about the Environment Protection Act 1986, it gives the definition of environment and what it is. Environment includes water, air, land, interrelationship which exists among between the water, air, land, human being and other living creature, plants, microorganization and property. So it is talking about every living organism, plants, human being, okay? Each and everything is a part of environment, right? And what is the meaning of environment pollution? Pollution ka isse pehle matlab kya hota? What is pollution? Jisko hum Hindi mein pradushan kehte hain, theek hai? So pollution is the harmful substance. It can be it is a solid substance, we can say. The liquid substance bhi ho sakta hai, which is basically polluting the environment, which is not, matlab ek bol sakte, ek aisa situation, is tarike ka ye, बोल सकते हैं एनवायरमेंट को पॉल्यूशन अगर होता है, एनवायरमेंट पॉल्यूट होता है तो ऐसा सिचुएशन रेज होता है जहां द लिविंग ऑर्गेनिज्म इज नॉट एबल टू सस्टेन इन द प्रॉपर वे. ठीक है, दे विल मेक द क्वेश्चन ऑन द सर्वाइवल ऑफ द, किसका सर्वाइवल पे क्वेश्चन मार्क लगेगा, लिविंग ऑर्गेनिज्म के. ठीक है, सो एनवायरमेंट पॉल्यूशन का मतलब होता है दैट कैन बी द सॉलिड, लिक्विड, गैशियस एज वेल एज सब्सटेंस व्हिच इज इन द कंसंट्रेशन एंड इट इज इंजीरियस फॉर एनवायरमेंट, यानी एनवायरमेंट को जो हार्म कर रहा है, और एनवायरमेंट अगर हार्म, एनवायरमेंट को हार्म कर रहा है तो इन शॉर्ट इट इज हार्मिंग द लिविंग ऑर्गेनिज्म एज वेल. ठीक है, एंड आई ऑलरेडी टोल्ड यू अबाउट द एसिड रेन. एसिड रेन आप लोगों ने सुना है, इट इज ऑल्सो वन ऑफ द पार्ट ऑफ द पॉल्यूशन. दैट इज वाई इट इज हैपन, एसिड रेन वाई इट इज हैपन, बिकॉज ऑफ द एक्सेसिव पॉल्यूशन विच इज प्रेजेंट इन द बोल सकते हैं एनवायरमेंट. बिकॉज ऑफ दैट ओनली एसिड रेन हैपन एंड इट वॉज हैपन इन मेट्रोपोलिटन सिटीज लाइक मुंबई. और इसकी वजह से क्या हुआ, इट इज हार्मफुल फॉर द मॉन्यूमेंट्स. वो मॉन्यूमेंट्स जो काफी सालों से हैं उसके लिए भी काफी हार्मफुल है. इट इज हार्मफुल फॉर द पीपल एज वेल. सो पॉल्यूशन का बहुत ही बुरा इफेक्ट पड़ता है हमारे एनवायरमेंट पे. जैसे ओजोन लेयर डिप्लेशन का नाम भी आप लोगों ने सुना होगा. ओजोन लेयर जो है, इट इज अ लेयर which is basically covering the environment, and जो ultraviolet जो rays आते हैं या फिर बोलते हैं harmful rays जो आते हैं आपके sunlights के साथ, उससे वो हमें protect करते हैं. But उसमें भी बहुत ज्यादा environment pollution की वजह से, basically आपके जो vehicle से pollution होता है उसकी वजह से, gases pollution की वजह से ozone layer में भी एक बहुत बड़ा सा hole बन गया था. No doubt उसका situation थोड़ा better COVID के time पे आपका lockdown लगा, so situation is become better of ozone layer. वो कई जगह से वो heal होने लगा. So pollution का कितना बुरा effect है, we all knows. ग्लोबल वार्मिंग इज ऑल्सो वन ऑफ द पार्ट ऑफ पॉल्यूशन. पॉल्यूशन की वजह से ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है. आपके जो वैसे जो एरिया जैसे अंटार्कटिका जो है, जहां पर ज्यादातर आइस से पूरा का पूरा आपका कंट्री जो है वो पूरा कवर्ड है, वो काफी हद तक, वो ग्लोबल वार्मिंग का मतलब क्या होता है, जब आपका जो आइस की जो आइस क्यूब्स एक तरीके से कह सकते हैं, उसके होता है कि वॉटर का लेयर काफी ज्यादा इंक्रीज हो जाता है. ठीक है, तो ग्लोबल वार्मिंग इज अ वन ऑफ द फैक्टर. बिकॉज ग्लोबल वार्मिंग क्यों हो रहा है, बिकॉज आपका हीट बहुत ज्यादा प्रोड्यूस हो रहा है और हीट पॉल्यूशन की वजह से भी हो रहा है. ठीक है, पेड़ कई जगह पे काटे जाते हैं. दिस इज ऑल्सो वन ऑफ द पार्ट जिसकी वजह से आपका एनवायरमेंट प्रॉपरली मेंटेन नहीं कर पाता है वेदर को. ठीक है, so that is also one of the reason for global warming. Act जो है Environment Protection Act जो है, इसका ऑब्जेक्टिव क्या है, प्रोटेक्शन और इम्प्रूवमेंट, इन सब के बारे में बात करेंगे.
बेसिकली एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट जो है इट एम्पावर द सेंट्रल एनवायरमेंट, ये सेंट्रल एनवायरमेंट को राइट देता है कि दे कैन इम्प्लीमेंट द लेजिस्लेटिव या ऑथोरिटेटिव एक्शन जो है वो ले पाए किसके लिए, अगेंस्ट पॉल्यूशन के अगेंस्ट, ठीक है. दे कैन दे हैव राइट टू एस्टैब्लिश द ऑथोरिटीज हु विल गेट द चार्ज ऑफ प्रिवेंटिंग द एनवायरमेंट पॉल्यूशन, एनवायरमेंटल पॉल्यूशन को रेगुलेट करना, उसको मिनिमाइज करना, ठीक है. ये राइट आपके एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के बाद किसको मिला है, इन आपके सेंट्रल गवर्नमेंट को. और जो भी एनवायरमेंट से रिलेटेड प्रॉब्लम्स हैं उसको जल्दी से जल्दी सॉल्व करना, दैट इज दैट पावर हु गॉट सेंट्रल गवर्नमेंट, ठीक है. ये जो एक्ट है वी ऑल नो व्हेन देयर इज अ एक्ट इट इज ऑब्वियसली दैट इज पास्ड बाय द लेजिस्लेटिव, ठीक है. ये मतलब बिल से पास होकर के एक एक्ट बना. एंड अगर इसकी बैकग्राउंड की बात करें तो ये एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट को लाने का क्या रीजन था और इसका जो आइडिया है ये कहाँ से डिराइव किया गया है, ठीक है. तो ध्यान से सुनिएगा, ये इसका जो रूट है EPA का, मतलब एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट का जो रूट है, इट कम्स फ्रॉम द यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस ऑफ ह्यूमन एनवायरमेंट. राइट डाउन इट द बैकग्राउंड द रूट्स ऑफ द इनएक्टमेंट, ठीक है, ऑफ द EPA. जो EPA का जो रूट है इसको कहाँ से लिया गया है, From where we derived this act, ये idea को कहाँ से हमने derive किया है और इसको act में convert किया है. So the idea is taken from United Nations Conference on the Human Environment, held at Stockholm. Stockholm 1972 जून में एक conference हुआ था, United Nations Conference of Human Environment Stockholm में. तो वहां पर इंडिया ने भी पार्टिसिपेट किया था कि हम किस तरीके से एनवायरमेंट को प्रोटेक्ट कर सकते हैं, तो इसके ऊपर यहाँ पर ये कॉन्फ्रेंस हुआ. और इसी को देखते हुए स्टॉकहोम में जो कॉन्फ्रेंस हुआ उसी से आइडिया को डिराइव करते हुए बेसिकली EPA को इंडिया में लाया गया. क्लियर हो गया सबको, एवरीवन क्लियर हो गया? यस मैम. प्लीज राइट डाउन The United Nations Conference of Human Environment, United Nations Conference on the Human Environment, held at Stockholm, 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 in June 1972. में इसको, इस कॉन्फ्रेंस को बेसिकली ऑर्गेनाइज किया गया था और इसी वजह से इसी के बोल सकते हैं मेजर्स को देखते हुए इंडिया में भी एनवायरमेंट पॉल्यूशन एक्ट 1986 को लाया गया. स्टार्ट टॉकिंग अबाउट द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन. सो जो EPA कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन इज रिलेटेड विद द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया, अगर कॉन्स्टिट्यूशन की बात करें, सो EPA जो है उसको इनैक्ट किया गया है, यानी लाया गया है अंडर द आर्टिकल 253 ऑफ इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन. यहाँ मतलब जो कॉन्स्टिट्यूशन है उसके आर्टिकल 253 में, आर्टिकल 253 में के थ्रू उसको इनैक्ट किया गया है, लाया गया है एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 को, ठीक है. एंड नेक्स्ट आपका दो तीन जगह पे ये कॉन्स्टिट्यूशनल जो आपके प्रोविजंस हैं एनवायरमेंट से रिलेटेड वो दो तीन जगह पर हैं. एक तो आर्टिकल 253, सेकेंड वन इज आर्टिकल 48A, आर्टिकल 48A, ठीक है. आर्टिकल 48A बेसिकली इट इज रिलेटेड, आर्टिकल 48A जो है वो किस चीज से रिलेटेड है ध्यान दीजिएगा. तो देयर इज फर्स्ट आर्टिकल विच आई वी ऑलरेडी डिस्कस दैट द कॉन्स्टिट्यूशनल प्रोविजन आई एम टॉकिंग अबाउट. द फर्स्ट वन इज आर्टिकल 253, ठीक है. द EPA एक्ट वॉज इनैक्टेड, इसको इनैक्ट किया गया है अंडर अंडर 253, आर्टिकल 253 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन. और ये क्या प्रोवाइड करता है, इट प्रोवाइड द इनैक्टमेंट ऑफ लेजिस्लेशन ऑफ गिविंग इफेक्ट टू द इंटरनेशनल एग्रीमेंट, ठीक है. द फर्स्ट पॉइंट आर्टिकल 253 जिसके थ्रू आपके आर्टिकल 253 द EPA एक्ट वॉज इनैक्टेड अंडर आर्टिकल 253, ये क्या करता है, इट इज गिविंग द इनैक्टमेंट ऑफ लेजिस्लेशन फॉर गिविंग इफेक्ट टू द इंटरनेशनल एग्रीमेंट, इंटरनेशनल एग्रीमेंट के लिए इट इज हेल्पफुल. The second one is Article 48A. Article 48A जो Constitution का है ये specify करता है कि state
shall endeavor to protect and improve the environment and to safeguard the forest and wildlife of the country. So Article 253 कहता है कि we can take the effective measures from the international agreement as well, that is given in Article 253. And Article 48A कहता है कि state जो है they can take the action, ठीक है, action for what? Action for protecting and improving the environment and safeguard the forest and wildlife of the country. यानी country में जो wildlife है, ठीक है, forest है, आपका environment है, इसको protect करने के लिए, improve करने के लिए they can take the steps. So the state have that right and it is provided under Article 48A of the Constitution of India. The next point is Article 51A. Article 51A क्या provide करता है? That every citizen shall protect the environment. So Article 51A कहता है कि हर एक citizen के पास right है कि they can protect the environment against the pollution. ठीक है? सबको समझ आया? ध्यान दीजिएगा कि एनवायरनमेंट जो है एनवायरनमेंट इन विच वी आर लिविंग इट इज सराउंडेड अस द लैंड वाटर ऑल द नेचुरल थिंग्स ठीक है लिविंग ऑर्गेनिज्म दे ऑल मेक द एनवायरनमेंट ठीक है जो आपका एनवायरनमेंट पॉल्यूशन होता है दैट कैन बी द सॉलिड सब्सटेंस लिक्विड सब्सटेंस एज वेल एज गैसियस सब्सटेंस और इसका इम्पैक्ट बहुत ज्यादा वर्स होता है विच आई ऑलरेडी टोल्ड यू लाइक ग्लोबल वार्मिंग इज अ वन ऑफ द रीजन ग्लोबल वार्मिंग एक रीजन है आपका ओजोन लेयर डिप्लेशन इज अ रीजन मैरियन लाइफ बहुत ज्यादा इफेक्ट हो रहा है आपके पॉल्यूशन की वजह से ठीक है लंग्स प्रॉब्लम्स एंड सो मेनी प्रॉब्लम्स आर अराइजेस बिकॉज ऑफ पॉल्यूशन सो पॉल्यूशन इज समथिंग विच इज बेसिकली इम्बैलेंस द होल एनवायरनमेंट हर एक पूरे एनवायरनमेंट को इम्बैलेंस करता है और सर्वाइव करने में लोगों को मुश्किल करता है इट्स नॉट अबाउट द पीपल ओनली बट इट्स अबाउट द ऑल लिविंग ऑर्गेनिज्म राइट इट इंक्लूडिंग प्लांट्स एज वेल प्लांट्स को भी इंक्लूड कर लीजिएगा लिविंग ऑर्गेनिज्म में ठीक है सो what is the meaning of environment I guess clear ho gaya hoga and constitutional provision teen constitutional provision ke bare mein maine bataya the first one is article 253 jo article 253 hai wo right deta hai kisi bhi government ko ki they can take derive the measures of the environment protection from the international agreement and they can even do the international agreement for environment protection right The second one is Article 48A, and it is basically giving the rights to the state that they can protect and improve the environment. ठीक है? Environment को वो protect कर सकते हैं, improve कर सकते हैं, and forest wildlife को भी वो protect कर सकते हैं. ठीक है? Article 51A, Article 51A बोलता है कि every citizen have right. हर एक citizen के पास right है. किस चीज के लिए right है? For protect the environment. Yani we all have right to protect the environment. It's not only the duty of the government, but it is a duty of every citizen to protect the environment. I guess सबको clear हो गया यहाँ तक सबको समझ में आ गया एवरी वन Yes, ma'am. Okay. Yes, ma'am. चलिए next. The features of the EPA. The features of EPA. मैंने आपको पहले ही बताया कि it this idea EPA is taken from the United States Conference जो हुआ था पर UN United Nations Conference के through Stockholm में जो 1972 में हुआ था उसके through लाया गया था तो आपका EPA Act जो है जो enact हुआ Article 253 के अंडर में Indian Constitution का वो provide करता है कि हम कोई भी legislation को ला सकते हैं with the effect of international agreement यानी international agreement के through जो भी वहां पर हमने सीखा जो भी measures हमें समझ में आया कि हम pollution को कैसे control कर सकते हैं अपने environment को कैसे protect कर सकते हैं we can take the ideas from the international agreement and even we can make the international environment with the other countries for improvement of environment ठीक है सो दिस इज द आर्टिकल 253 ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया क्लियर हो गया यस मैम ओके लेट्स स्टार्ट विद द अनदर फीचर्स ऑफ ईपीए व्हाट इज द फीचर्स ऑफ ईपीए द फर्स्ट पॉइंट इज दैट इट गिव्स पावर टू द सेंट्रल गवर्नमेंट सेंट्रल गवर्नमेंट को इसने क्या दिया है पावर दिया है फॉर व्हाट इट गिव पावर टू ओके सो सेलियंट फीचर्स ऑफ ईपीए एक्ट The first one is power, powers of central government. It means कि central government के पास क्या है? They have power to basically take the measures to protect the environment.
सेंट्रल गवर्नमेंट के पास सारे राइट्स है कि वो चाहें तो वो नेशन वाइड प्रोग्राम्स को ला सकते हैं, स्टैंडर्ड क्वालिटी ला सकते हैं. पॉल्यूशन कंट्रोल बोर्ड भी आपके एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट के अंडर में आता है, वो भी आपके पॉल्यूशन को चेक करता है. इवन व्हीकल से पॉल्यूशन कितना रेज होता है, दे आर चेकिंग दैट एज वेल. सो इन शॉर्ट वी कैन से दैट द सेंट्रल गवर्नमेंट हैव राइट टू टेक द मेजर्स. उनके पास राइट है इस चीज के लिए, एंड दे कैन ऑल्सो इम्प्लीमेंट इन होल कंट्री. इट्स नॉट अबाउट वन और टू स्टेट, बट दे कैन इम्प्लीमेंट इट इन एवरी स्टेट, राइट? सो वॉट आर द सेंट्रल गवर्नमेंट इम्पावर्ड टू, यानी क्या क्या राइट है सेंट्रल गवर्नमेंट के पास? अगर हम एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट की बात करें तो वॉट आर द वेरियस राइट्स विच द सेंट्रल गवर्नमेंट हैव, मतलब क्या पावर है, नॉट एग्जैक्टली राइट, वॉट आर वेरियस पावर्स द सेंट्रल गवर्नमेंट हैव. तो सेलियंट फीचर्स ऑफ अगर ईपी एक्ट की बात करें तो पहला तो लिखिए पावर ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. फर्स्ट पॉइंट लिखिए पावर ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट, पावर ऑफ द सेंट्रल गवर्नमेंट. और इसके अंडर में फर्स्ट पॉइंट लिखिए क्या क्या पावर सेंट्रल गवर्नमेंट को मिला है अंडर ईपीए. सो फर्स्ट पॉइंट इज प्लान एंड एग्जीक्यूट. आई एम जस्ट सेइंग दैट यू हैव टू राइट इट अंडर सेंट्रल गवर्नमेंट. जस्ट वेट फॉर अ सेक, लेट मी इलैबोरेट इट फॉर. ओके, सो व्हाट यू ऑल हैव टू डू, दैट फर्स्ट पॉइंट यू हैव टू राइट लाइक सेंट्रल गवर्नमेंट, power of central government, and under that you have to write this point A, ठीक है, then B like this, ठीक है. I guess समझ में आ गया होगा सबको. power of central government, उसके अंडर में A लिखिए, first point है. इसके अंडर में बहुत सारे point है इसलिए मैं बता रही हूँ. first point लिखिए plan and execute a nation wide program, plan and execute a nation wide program, plan and execute a nation wide program, plan and execute a nationwide program, ठीक है. So nationwide program ये plan कर सकते हैं, execute कर सकते हैं, in short implement कर सकते हैं, for prevention and control environment pollution, for the prevention and control environment pollution. So the A first point is plan and execute a nationwide program. Plan and execute a nationwide program for the prevention control of environmental pollution. Plan and execute a nationwide program for prevention and control the environment pollution. यानी environment pollution को control करने के लिए what can the central government can do? They can basically execute the program for that. ठीक है, execute the programs. They can make the programs for that. The second point under the central government power, the second one is lay down standards for the quality of environment, lay down standards for the quality of environment, ठीक है. यानी कि दे कैन ऑल्सो ले डाउन सम क्वालिटी स्टैंडर्ड कि ये पर्टिकुलर पॉइंट है, इससे आगे आपका पॉल्यूशन बढ़ सकता है. मतलब एक क्वालिटी स्टैंडर्ड्स को लेकर आना, ठीक है, स्टैंडर्ड्स मेंटेन कर देना रिलेटेड विद द स्टैटिस्टिकल डेटा वी कैन टेक, ठीक है, कि कितना बेसिकली पॉल्यूशन होगा, कितना नंबर इंक्रीज होगा, जितना पॉल्यूशन उतना ज्यादा नंबर इंक्रीज होगा, इंडेक्स बनाया जाए, ठीक है, क्वालिटी स्टैंडर्ड लाया जाए. सो ये भी राइट सेंट्रल गवर्नमेंट के पास है. सो दे कैन मेंटेन द क्वालिटी स्टैंडर्ड फॉर द एनवायरमेंट. नेक्स्ट वन इज ले डाउन स्टैंडर्ड्स फॉर इमिशन. मतलब क्या होता है बेसिकली, जैसे बोलते हैं ना कि इट इज रिलेटेड विद द व्हीकल, जैसे कि आपका पॉल्यूशन जो बाहर डिस्चार्ज होता है, इमिशन होता है, ठीक है. So lay down standard for emission or discharge of environmental pollutants. Lay down standards for emission or discharge of environmental pollutants. So they can also make the standard for related with the emission or discharge of the environment pollutants. And as I know that so many of you are basically scooty or bike आप लोग चलाते हैं, तो आप लोग को भी idea होगा कि like pollution related checking जो है हर 6 month में आप not, सही बात है,
Why this yes, is ma'am. Happening? Why this is happening? Because to control the environment in the control the pollution in the environment, right? So basically, how much pollution, how much your bike is contributing in pollution, it is related with that check. Or इससे आपका जो pollution अगर बहुत ज़्यादा हो रहा है, बहुत ज़्यादा increase हो रहा है, तो आपके पे government का rule है कि आपके vehicle को एक pollution check से गुजरना पड़ेगा, यानी pollution check करवाना पड़ेगा, ठीक है? So next one is next. अब और भी चीजें हैं कि सिर्फ गवर्नमेंट जो है वो स्टैंडर्ड्स और क्वालिटीज नहीं बनाता, दे आर ऑल्सो टेकिंग द स्ट्रिक्ट एक्शन. इट्स नॉट अबाउट दैट दे आर जस्ट मेकिंग स्टैंडर्ड्स एंड जस्ट दे आर टेकिंग द स्टेप्स, बट दे आर टेकिंग द स्ट्रिक्ट स्टेप्स और एक्शन एज वेल. सो नेक्स्ट जो है पॉइंट लिख के पहले, द रिस्ट्रिक्शन ऑफ एरियाज. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट इज the restriction of areas, in which any industries, operations or processes, or class of industries, operations or processes, shall not be carried out, subject to certain safeguard. The restriction of areas in which industries, operations or processes, or class of industries, operation or processes shall not be carried out subject to certain safeguards. Yani in any of the situation we have to, matlab restriction hai areas mein ki jahan par aap industries ko establish nahi kar sakte because of the pollutions are increasing a lot. So in that situation, there are the industries which is classified and in which area they can start their work. That is also given, prescribed by the government. But the so many areas are there where we cannot start or set up the industries, right? For what? Like in the residential area, there are no industries. Why? Because the people are living around. So somehow we already observed that most of the industries are in the side areas where there are no residential areas, okay, nearby it. Why? Because the emission of the pollution is going to affect the people who are living around. So restriction lagaya gaya hai bahut sari areas mein jahan par government jo hai wo industries ko allow nahi karti hai ki wo wahan par set up kare apne industries ko. ठीक है, उसके अलावा दे आर ऑल्सो प्रोहिबिट द रेगुलेट द इंडस्ट्रीज ऑपरेशंस और प्रोसेसेस. दे हैव राइट टू टेक द लाइसेंस इफ दे विल फाउंड कि यहाँ पर जो सिचुएशन है, अगर उनको पता लगता है कि कुछ इंडस्ट्रीज जो है दे आर मेकिंग अ पॉल्यूशन अलॉट, सो इन दैट सिचुएशन सेंट्रल गवर्नमेंट के पास क्या क्या राइट है और सेंट्रल गवर्नमेंट किस तरीके से एक्शन लेता है फॉर द एनवायरमेंट प्रोटेक्शन. ठीक है, एंड दे हैव राइट फॉर टेकिंग द स्ट्रिक्ट एक्शन व्हिच आई ऑलरेडी टोल्ड कि दे हैव अ राइट फॉर रिवोकिंग द लाइसेंस ऑफ दोज कंपनीज और इंडस्ट्रीज बेसिकली जिनकी वजह से या जो पॉल्यूशन बहुत ज्यादा इंक्रीज कर रहे हैं एनवायरमेंट में और हु आर नॉट फॉलोइंग द रूल्स एंड रेगुलेशंस व्हिच इज मेड बाय द गवर्नमेंट. सो रिस्ट्रिक्शन ऑन पॉल्यूटेंट डिस्चार्ज. द सेकेंड पॉइंट इज अंडर द फीचर्स ऑफ ईपीए. द फर्स्ट वन विच वी ऑलरेडी डिस्कस अबाउट द पावर्स ऑफ गवर्नमेंट, लाइक वॉट काइंड ऑफ एक्शन गवर्नमेंट कैन टेक फॉर प्रोटेक्शन ऑफ एनवायरमेंट. एंड द सेकेंड पॉइंट इज रिस्ट्रिक्शन ऑन पॉल्यूटेंट डिस्चार्ज.
मतलब कोई रिस्ट्रिक्शन है पॉलिटेंट डिस्चार्ज में, इसका मतलब क्या है, दैट कोई भी इंडिविजुअल या फिर ऑर्गेनाइजेशन शैल डिस्चार्ज एमिट और परमिट टू डिस्चार्ज एमिट एनी एनवायरमेंट पॉलिटेंट इन एक्सेस ऑफ प्रिस्क्राइब्ड स्टैंडर्ड. यानी कि ऑब्वियसली अगर इंडस्ट्रीज है तो दे हैव बोल सकते हैं कि दे हैव अ लिक्विड सब्सटेंस फॉर डिस्चार्ज एंड ऑल, बट दैट कैन बी द टॉक्सिक थिंग्स वॉट एवर इज मेकिंग द पॉल्यूशन या बोल सकते हैं इंक्रीजिंग द पॉल्यूशन. वी हैव टू डिस्चार्ज इट आफ्टर चेकिंग इट आफ्टर quality checking and after everything, after understanding every aspect of this, then after that that will be according to the standard which is made by the government. So the restriction on pollutant discharge, no individual or the organizational shall discharge, emit or permit to discharge, emit any environment pollutant in excess of prescribed standard. Yani jo standard banaya gaya hai, agar usse zyada emit ya excess emit ya phir discharge kijiyega agar लिक्विड पॉल्यूशन या फिर कुछ भी सब्सटेंस को, तो दैट इज गोइंग टू इफेक्ट द एनवायरमेंट एंड द एक्शन इज टेकन बाय द गवर्नमेंट. सो इट रिस्ट्रिक्ट द पॉल्यूटेंट डिस्चार्ज. ठीक है, किस तरीके से डिस्चार्ज करना है टॉक्सिक सब्सटेंसेस को, वो प्रिस्क्राइब किया गया है गवर्नमेंट के द्वारा, और उससे ज्यादा अगर आपने एमिट किया, डिस्चार्ज किया, so that is the government is going to take the action against you. So there is a prescribed standard for that. Restriction on pollutant discharge. Restriction on pollutant discharge. This one is the second point. The third one is compliance with the procedural safeguards. Compliance with procedural safeguards. Compliance with procedural safeguards. So no individual shall handle or shall be caused to handle any hazardous substance except in accordance with the procedure and without complying with the safeguard as prescribed. So, जो भी safeguards, अगर आप कुछ भी pollutant या कोई भी ऐसे hazardous substance के साथ deal कर रहे हैं, तो ऐसे situation में भी you have to follow the safeguards which is made by the government. The all the procedure or you have to take before using or making any product which is hazardous for the health of the people. ठीक है, so you have to take, जैसे अगर nuclear से related अगर हम चीजें को देखें, तो nuclear power जो है, it is something which is basically very much hazardous as well. ठीक है, तो ऐसे situation में आपको बहुत ध्यान देना है, सारे safeguards को देखते हुए आपको product के साथ deal करना है. ठीक है, सो नो, कोई भी इंडिविजुअल के पास राइट नहीं है कि वो कोई भी हैजर्डस सब्सटेंस जो है, कॉज टू हैंडल हैजर्डस सब्सटेंस, वो प्रोसीजर के हिसाब से सेफगार्ड को देखते हुए यू हैव टू हैंडल दैट. नेक्स्ट वन इज द पावर ऑफ एंट्री एंड इंस्पेक्शन. व्हाट इज द मीनिंग ऑफ इंस्पेक्शन? वी ऑल नोज दैट इट इज हैपेंड इन द स्कूल कॉलेजेस एंड एवरीवेयर. इट इज अ काइंड ऑफ द ऑडिट, वी कैन से इट इज अ काइंड ऑफ द एक तरीके से इंस्पेक्शन, वी कैन से इट इज अ चेकिंग. एक तरीके से चेकिंग किया जाता है कि जो भी, अगर स्कूल की बात करें तो स्कूल में देखा जाता है कि जो भी प्रोसीजर है, क्लासेस हैं, टीचर्स हैं, हाउ दे आर टेकिंग क्लासेस एंड ऑल. सो चेकिंग जो है एक तरीके से वी नो कि दैट इज नोन एज इंस्पेक्शन. सो हमारे गवर्नमेंट के पास दे हैव पावर टू एंट्री एंड इंस्पेक्ट एंड इंस्पेक्शन. सो पावर्स ऑफ एंट्री एंड इंस्पेक्शन, पावर्स ऑफ एंट्री एंड इंस्पेक्शन, पावर ऑफ एंट्री एंड इंस्पेक्शन, पावर ऑफ एंट्री एंड इंस्पेक्शन. So any person empowered by the central government, कोई भी person जो है जिसको central government के द्वारा appoint किया जाएगा, empower किया जाएगा, authority दिया जाएगा, ठीक है, they have right to take the inspection for what? For checking the environment regulations, whatever the standards are made, the organization, the people are following it or not, ठीक है. फॉर इंस्पेक्शन, इंस्पेक्शन के लिए हम कह सकते हैं कि डायरेक्शन वगैरह जो भी होगा वो गवर्नमेंट के हिसाब से बनाया जाएगा, तो उस हिसाब से इंस्पेक्शन किया जाएगा. और इसका एग्जामिन करने से क्या होगा कि अगर पता लगेगा कि कोई भी चीज जो है जो इनवैलिड वे में काम कर रही है, तो ऐसी चीजों के लिए एक्शन भी लिया जा सकता है. मैंने पहले बताया कि रिवोक किया जा सकता है लाइसेंस, सीज किया जा सकता है लाइसेंस, रखा जा सकता है. कोई भी इक्विपमेंट, इंडस्ट्रियल प्लांट, रिकॉर्ड, रजिस्टर, डॉक्यूमेंट, अगर कोई भी चीज ऐसा है जो आपके ऑफेंस को आप दिखा रहा है, शो कर रहा है, तो दैट कैन बी टेकन बाय द गवर्नमेंट. ठीक है, सो फॉर द पर्पस ऑफ एग्जामिनिंग, और यहाँ एग्जामिन क्या किया जाता है, अगर इंडस्ट्री को एग्जामिन किया जा रहा है तो उनके प्लांट्स को, उनके मशीनरीज को भी चेक किया जाएगा कि इनके थ्रू पॉल्यूशन कितना ज्यादा बोल सकते हैं डिस्चार्ज हो रहा है.
सो अगर किसी से भी पॉल्यूशन बहुत एक्सेसिव डिस्चार्ज हो रहा है दैट इज बेसिकली ब्रीचिंग द रेगुलेशन और वट एवर इज प्रिस्क्राइब बाय द गवर्नमेंट. सो उस सिचुएशन में आपके इक्विपमेंट को यानी आपके मशीनरी प्लांट को क्या किया जा सकता है, सीज किया जा सकता है. ठीक है. सो इंस्पेक्शन पावर ऑफ एंट्री एंड इंस्पेक्शन एंड हु आर गोइंग टू इंस्पेक्ट दैट कैन बी प्रिस्क्राइब्ड और अपॉइंटेड बाय सेंट्रल गवर्नमेंट. ठीक है, क्लियर हो गया सबको, एवरीवन? ओके, नेक्स्ट वन इज एस्टैब्लिशमेंट ऑफ एनवायरमेंटल लैबोरेटरीज. एस्टैब्लिशमेंट ऑफ एनवायरमेंट लैबोरेटरीज. लैब क्या होता है, एवरीवन नोस, वेयर वी ऑलरेडी डिड सो मेनी केमिस्ट्री. लैब में जाकर के हम लोग एसिड और बेस और ये सारी चीजें जो देखते थे, दैट इज अ लैब वेयर सो मेनी एक्सपेरिमेंट इज गोइंग ऑन, ट्रू और नॉट? ठीक है, जिसमें हम एक्सपेरिमेंट करते थे और नो डाउट हमें बोला जाता था कि प्लीज डोंट टच दैट एलिमेंट. सो लैबोरेटरीज वेयर द एक्सपेरिमेंट्स आर डन इन शॉर्ट. ठीक है, सो एस्टैब्लिशमेंट ऑफ एनवायरमेंटल लैबोरेटरीज जो है, मतलब सेंट्रल गवर्नमेंट के अंडर में बहुत सारे एनवायरमेंटल लैबोरेटरीज को हम एस्टैब्लिश कर सकते हैं. उसके बाद वो लैबोरेटरीज करेंगे क्या, दे विल चेक द स्टैंडर्ड्स और वो सब एनवायरमेंट से रिलेटेड किसी भी तरीके का एक्सपेरिमेंट दे कैन डू इन दैट. ठीक है, सो यहाँ पर ईपीए के अंडर में दे हैव राइट, द गवर्नमेंट हैव राइट टू एस्टैब्लिशमेंट ऑफ एनवायरमेंट एनवायरमेंटल लैबोरेटरीज एज वेल. सो लैबोरेटरीज इज फॉर वॉट पर्पज, वी ऑल नो दैट इज फॉर द एक्सपेरिमेंट पर्पज. And for making the new rules and regulation, we can do first experiment, we can check it out that it is working or not, and then after that we can implement in short. Okay, so environmental laboratories can also be set up. Next one is, and according to the environment laboratories, we can specify that what kind of rules and regulation is basically possible and which one is the better for the environment protection in short. Okay, next one is appointment of government analyst. Next point is appointment of government analyst. Next one is appointment of government analyst. Okay, so what is the work of government analyst? Let me elaborate it, that the central government is going to appoint the government analyst, and these analysts are going to analyze the samples of air, water, soil and other natural substances. ठीक है, तो इससे एनवायरमेंट और इसको ले करके आफ्टर टेकिंग दीज सैंपल्स आर गोइंग टू चेक इन द एनवायरमेंटल लैबोरेटरीज. सो द गवर्नमेंट एनालिस्ट इज बेसिकली अपॉइंटेड फॉर दिस पर्पस दैट दे आर एबल टू कलेक्ट द सैंपल्स ऑफ द सॉइल वाटर एयर दैट हाउ मच पॉल्यूशन इज प्रेजेंट इन दैट. सो इन शॉर्ट वी कैन से एंड दैट कैन बी चेक्ड इन, दैट इज गोइंग टू चेक इन एनवायरमेंटल लैबोरेटरीज. ठीक है, सो द गवर्नमेंट एनालिस्ट इज रिस्पॉन्सिबल फॉर कलेक्टिंग द सैंपल. यस कोमल, बस आई टोल्ड यू दैट द सेंट्रल गवर्नमेंट हैव राइट टू एस्टैब्लिश द एनवायरमेंटल लैबोरेटरीज फॉर व्हाट, फॉर मेकिंग द रूल्स एंड रेगुलेशंस दैट व्हिच इज सुटेबल फॉर द होल कंट्री और फॉर द एनवायरमेंट. तो एक तरीके से लैबोरेटरीज में व्हाट वी आर डूइंग द एक्सपेरिमेंट, वी आर चेकिंग द एनवायरमेंट, वी आर how by collecting those samples, and who are going to collect that those samples, who is appointed by the government as a government analyst. ठीक है, clear हो गया कोमल? Okay ma'am. Yes ma'am. Okay, the next one is the penalties for offences. Offences यानी अगर कोई भी गलती किया जाए किसी के द्वारा तो उसके लिए क्या penalties है, that is also prescribed under the government under the Environmental Protection Act. And who is going to take the penalty? Definitely government. So from this point onward, which you yes, are... हाँ बताइए, समझ में आया सबको? Yes, ma'am. But starting वाला Environment Protection Act जो है 1986 जो है, it is a one of the step or act which is taken by the government, which is made by the government under the constitutional provisions को देखते हुए इसको लाया गया. और इसका जो रूट है ये कहाँ से है, इट इज फ्रॉम द यूएन में यूनाइटेड नेशन कॉन्फ्रेंस हुआ था दैट इज रिलेटेड विद ह्यूमन राइट्स एंड एनवायरमेंट, से रिलेटेड स्टॉकहोल्म में हुआ था 1972 जून में. वहां से इसके आइडिया को डराइव किया गया दैट हाउ वी कैन टेक द स्टेप्स और मेजर्स टू प्रोटेक्ट आवर एनवायरमेंट. ठीक है, और मैंने आपको बताया था कि क्यों जरूरी था, बिकॉज एनवायरमेंट में पॉल्यूशन डे बाय डे इंक्रीज हो रहा था, जिसकी वजह से देयर आर सो मेनी इफेक्ट्स, वर्स इफेक्ट्स आर गोइंग ऑन, इवन इट इज गोइंग ऑन टुडे एज वेल.
ठीक है. सो ग्लोबल वार्मिंग, एक्सेसिव ग्लोबल वार्मिंग, ओजोन लेयर डिप्लेशन, ठीक है, वाटर पॉल्यूशन, सो ऑल दीज आर बेसिकली हैपनिंग. सो वी नीड सम मेजर्स फॉर प्रोटेक्टिंग द एनवायरमेंट. सो एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 को स्टैब्लिश किया गया. अब इसके अंडर में द सेंट्रल गवर्नमेंट गॉट अ पावर टू टेक द एक्शन अगेंस्ट और टेक द एक्शन टू इम्प्रूव द एनवायरमेंट. इंडस्ट्रीज वगैरह जो भी हैं वो किस तरीके से काम करेंगे, प्रिस्क्राइब स्टैंडर्ड्स और रेगुलेशंस को बनाया गया. ओके, सो आई गेस नेक्स्ट क्लास विल अंडरस्टैंड इट वंस अगेन. इसको अच्छे से हम लोग फिर से देख लेंगे.